अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूं। दोस्तों, आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं वो है चिकन का सूप। जी हाँ दोस्तों, ये ऐसा सूप है कि जब भी आपका गला ख़राब हो जाता है, मतलब सीने की जकड़न होती है, आपकी तबीयत ख़राब होती है, तो ये सूप आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल साबित होगा। क्योंकि दोस्तों, जब भी मेरी तबीयत ऐसे ख़राब होती है, सीने की जकड़न हो या नज़ला ज़ुकाम, फिर गला ख़राब हो जाता है, तो मैं ये सूप ज़रूर पीता हूँ, जिससे मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो सोचा मैंने दोस्तों आप लोगों के साथ भी ये ज़रूर शेयर कर दूँ। और दोस्तों, ये सूप बनाने के लिए आपको सिंपल सी चीज़ें चाहिए होंगी जो कि आपके घर में इजीली अवेलेबल होती हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो ये दो छोटे साइज़ के मैंने प्याज इस तरह बड़ी शेप में काट लिए हैं। एक अदद ये कड़ी पत्ता है, और एक ये टेबल स्पून ज़ीरा है। ये थोड़ी सी अजवाइन है, और ये दो पीस छोटे छोटे ये दालचीनी के हैं। 15 से 20 अदद ये काली मिर्च, और ये 5-6 अदद लौंग हैं। इसके अलावा ये लहसुन के जवे हैं 6 अदद। ये 1 इंच का अदरक का टुकड़ा है जिसको इस तरह स्लाइसिस में काट लिया है। ये 3 अदद सब्ज़ इलायची हैं। तो दोस्तों, ये हाफ चिकन लिया है, लेग पीस वाली साइड का ये हाफ चिकन है। क्योंकि जो दूसरी साइड थी ब्रेस्ट वाली, वो मैं ऑलरेडी सूप निकाल चुका हूँ, और जिससे मेरी तबीयत भी काफ़ी बेहतर हुई है। तो सोचा ये हाफ चिकन पड़ा हुआ है, दोबारा से सूप बना लूँ और आपके साथ शेयर भी कर दूँ कि ये सूप कितना हेल्पफुल साबित होता है। दोस्तों, इसके लिए पानी आपने चिकन के हिसाब से ऐड करना है। मेरे पास हाफ चिकन है, तो मैं उसी हिसाब से ये पानी ऐड करूँगा। थोड़ा सा और पानी इसके मैं ऐड कर लेता हूँ। चिकन डिप हो गया है पानी में, इतना पानी डालना है। अभी सारी चीज़ें ऐड कर देते हैं। और इसको हम चूल्हे पर पकने के लिए रख देते हैं। दोस्तों, आप लोगों को पता है, क्योंकि चिकन तो बहुत ज़्यादा जल्दी टेंडर हो जाता है, लेकिन आप लोगों ने सूप को कम अज़ कम हाफ आवर तेज़ आंच पर पकाना है, तब अच्छा सूप बनेगा। जी तो दोस्तों, हमारा चिकन सूप इस वक्त बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। अभी मैं आपको इसको सर्व करके दिखाता हूँ, और ये भी बताता हूँ कि ये कितना मज़ेदार बना है, जो कि हमारी सेहत के लिए भी अच्छा साबित होगा। हमारा बहुत ही मज़े का सूप बनकर बिल्कुल तैयार है। अभी आप इसमें ब्लैक पेपर ऐड कर सकते हैं, और आप हस्बे ज़रूरत नमक भी ऐड कर सकते हैं।